हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। गाइस आज संडे है और आज सुबह से बारिश पड़ी हुई है। मैं कहीं भी नहीं जा पा रहा, बाइक नीचे खड़ी हुई है और नहीं जा पा रहा हूँ मैं कहीं भी। बहुत घूमने का मन है, आज दुकान की भी छुट्टी मारी थी पर कहीं नहीं जा पा रहा मैं बारिश के मारे। बारिश हो रही है, बस बारिश ही बारिश। देखो टीवी देखो, नाश्ता वाश्ता करो, पड़े रहो घर में। तो सो गाइस देखते हैं शाम तक रुकती है तो ज़रूर कहीं जाएंगे और आप सभी लोगों को दिखाएंगे कुछ ना कुछ। तो सो गाइस चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा नहीं हो रहा है सब्सक्राइब, प्लीज़ शेयर करिए वीडियो को, हमारा ब्लॉग को लाइक करिए। चलिए गाइस देखते हैं, शाम को मिलते हैं। A few moments later. पीछे लौट रहा बनाया तो गाइस आप लोगों ने देखा अभी कैसे सांड लड़ रहे थे। इनकी लड़ाई बहुत खतरनाक होती है गाइस, इनसे बहुत बच के रहना पड़ता है। तो गाइस अब जरा चलते हैं कुछ खाने पीने, भूख सी लग रही है तो खाते हैं पेटीज। आ चुकी है पेटी, जो हम खाएंगे पेटी। भूख लग रही है बहुत, खाते हैं गाइस, खा लो गाइस। तो गाइस मैं आ चुका हूँ गणेश मंदिर पे। देखिए हमारी गणेश जी की मूर्ति है, सबसे ऊंची, जो वर्ल्ड में कहीं पे भी नहीं है। ये हमारी सजावट होती हुई मेले की, झुलूस की, जो 19 तारीख को निकलने वाली है हमारी गणेश जी की रथ यात्रा। उसमें आना ना भूलें, बहुत शानदार, बहुत शोभा रथ यात्रा होती है और बहुत आलीशान मेला भी लगता है, बहुत बड़ा मेला लगता है, बहुत रौनकदार। ये हमारे गणेश जी के मंदिर है हमारे शहर का, ये चंदौसी का। तो गाइस मिलते हैं अगले ब्लॉग में, लाइक एंड सब्सक्राइब करें ज़रूर।